शहद का इस्तेमाल स्किन केयर के लिए खूब किया जाता है। साथ ही सर्दियों के मौसम में खांसी, कफ, गला खराब होने पर इसका सेवन करना काफी फायदेमंद साबित होता है। बदलते मौसम में शहद का सेवन करने से इन समस्याओं से बचा जा सकता है। औषधि गुणों का खजाना शहद कई प्रकार में उपलब्ध होता है। इसमें आयरन, पोटेशियम, जिंक, कार्बोहाइड्रेट, मैग्नीशियम, मैंगनीज, कॉपर, फास्फोरस, फोलेट आदि पोषक तत्व पाए जाते हैं। शहद मूलतः शुद्ध चीनी है। इसमें कोई वसा नहीं होती और केवल थोड़ी मात्रा में प्रोटीन और फाइबर होता है। शहद खाने से हृदय रोग होने की संभावना को रोका जा सकता है। शहद रक्तचाप को कम करते हैं, रक्त में वसा का स्तर में सुधार करने, आपके दिल की धड़कनों को नियंत्रित करने और स्वस्थ कोशिकाओं को मरने से बचाव में बेहद कारगर है।